بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيد المرسلين وخاتم النبيين رحمة للعالمين شفيع المذنبين الرسول النبي الأمي الهاشمي سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صلوات الله صلى محمد وآل محمد एक مرتبہ اور بلند تر صلوات برادران عزیز ماشاءاللہ سلسلہ گفتگو ذہن عالی میں محفوظ ہوگا ہر چند کے وہ تمہیدی مرحلوں سے آگے نہ بڑھ سکا کبھی کبھی کسی ایک جملے کی وضاحت میں پورا بیان صرف ہو جاتا ہے کل گزارش کر رہا تھا کہ قرآن مجید اس مقام سے خطاب کرتا ہے جہاں وہ انسان کی پوری شخصیت کو مخاطب قرار دیتا ہے یعنی انسان کی فکر بھی اس کے جذبات بھی احساسات بھی اور اس کا ذوق ادبی بھی سبحان اللہ سب کچھ قرآن مجید کے پیش نظر رہتا ہے اور دوسرے لفظوں میں یہ کہوں کہ جتنے بھی شعب شخصیت انسانی کے قابل خطاب ہیں قرآن تمام شعبوں کو مخاطب فرماتا ہے ہرچند کہ انسانی شخصیت ایک وحدت ہے لیکن اس کے باوجود اس وحدت میں کثرت ہے خود انسانی شخصیت میں وحدت بھی ہے اور کثرت بھی ہے اس کا نفس واحد ہے لیکن تمثیل اور تمثل کے واسطے سے اس میں بے پناہ کثرت ہے بہرحال جو جملہ عرض کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ تھا کہ قرآن مجید مشکل سے مشکل موضوعات کو انسان کی صدائے حال بنا دیتا ہے
سبحان اللہ سبحان اللہ یقینا بے شک بے شک کوئی حکمت کا مسئلہ ہو کوئی فلسفے کی گہرائی ہو خدا شناسی کی بات ہو عاقبت شناسی کی بات ہو آخرت شناسی معاد شناسی کی بات ہو مثلا وہ فرماتا ہے کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي اگر میرا بندہ آپ سے پوچھے میرے بارے میں یہ آیت کا آغاز جو ہے گویا اس اہم موضوع کو انسان کے جذبات اور افکار کی اس سطح سے مربوط کر دیتا ہے کہ جہاں دنیا کا ہر انسان محسوس کرتا ہے کہ یہ سوال تو میرے دل میں دیکھنا تقریر کی لذت کے جو اس نے کہا میں نے یہ جانا کہ گویا یہ بھی میرے کون دل ہے اور کون ذہن ہے کہ جو اپنے خالق کے بارے میں فکر مند اور جذباتی نہیں ہے میں عجیب بات عرض کروں کوئی تحریک کا اعلان کیوں نہ کرتا پھرے کوئی خدا کے بارے میں انکار ہی کا رویہ کیوں نہ اختیار کیے رہیں لیکن جب آپ اس سے گفتگو کریں گے تو اندازہ ہوگا کہ یہ انکار یہ بھی کسی جذباتیت پر ہے اس کے پیچھے بھی کوئی جذباتیت ہے ممکن ہے کہ ہستی کا معمہ حل نہ ہو سکا ہو تو اپنی فکری عاجزی کا اعتراف کرنے کے بجائے انکار باری تعالیٰ ہی میں انسان سہارا ڈھونڈے یہ بھی ایک جذباتی کیفیت ہے چاہے اسے کتنا ہی مفکرانہ رنگ دے دیا جائے لیکن وہ ہے ایک جذباتی کیفیت اسی طرح ممکن ہے کبھی کسی کی دعا قبول نہ ہوئی ہو اور وہ اسی کے سبب سے انکار خدا کر رہا ہو ملے ہیں مجھ سے ایسے لوگ کہ آپ کوئی خدا ہوتا تو میری سنتا میں اتنے دنوں سے دعا کر رہا ہوں اور آج تک میری دعا قبول نہ ہوئی تو کبھی کبھی دعا کی قبولیت اگر نہ ہو تو بھی انسان خدا کا انکار کرنے لگتا ہے تو پروردگار عالم نے ان دونوں مسئلوں کو ایک ساتھ پیش کر دیا مسئلہ دعا کو بھی اور مسئلہ خدا شناسی کو بھی اس آیت میں اور فرمایا کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي میرا خیال ہے کہ صلوات پڑھتے ہوئے آپ حضرات کچھ ہو نہیں ہے
वही फसल नहीं है। रिश्ता मुनक़ति नहीं है, इत्तेसाल बरकरार है। मैं करीब हूँ और जब भी कोई मुझे आवाज देता है, पुकारता है, तो मैं उसकी आवाज पर आवाज देता हूँ। आप जरा लुत्फ़ इलाही देखिए और अपने एजाज को देखिए, आप आवाज दें और वो आपकी आवाज पर आवाज दे। उसकी रहमत तो देखो, उसका करम तो देखो, उसका लुत्फ तो देखो, उसका फैजान रहमत है। वो खालिक, वो अजीम, और हम उसके बंदे, मखलूक, नाफरमान। हम पुकारे और वो हमारी आवाज पर आवाज दे। वो आवाज पे आवाज देता है, उजीब वो दावत दाए, जब कोई पुकारने वाला मुझे पुकारता है, इदा दहानी, मैं उसे जवाब देता हूँ। बस उसके बाद अब मेरा तकाजा ये है मेरे हबीब, ये कह दीजिए कि फल यस्तजीबु ली, जब मैं पुकारूँ तो मेरी आवाज पे भी आवाज। मैनू भी और मुझ पर भरोसा रखें, मुझ पे एतमाद तो करें, मुझ पे भरोसा तो रखें। तो जनाब वाला, जरा इस अंदाज़े खिताब और इस लुत्फ़ कलाम को आप महसूस करें और फिर मसले दुआ पर गौर करें। इस आयत में खुदा शनासी की बात भी है और मसले दुआ भी है, और ये वादा किया गया है कि अगर ये हमारी आवाज़ पर आवाज़ देंगे, मैं तो इनकी आवाज़ पर आवाज़ देता ही हूँ। एक बात अर्ज करूँ, इस आयत की रोशनी में ये देखें, फल यस्तजीबूली बाद में है, वल युमेनू भी बाद में है। ज़रा आयत की लताफत देखें, पहले यह है कि अगर मेरे बंदे मेरे बारे में पूछें तो ये कह दीजिए कि मैं करीब हूँ और जब वो पुकारते हैं तो मैं उनकी आवाज़ पर आवाज़ देता हूँ, यानी हम जब भी पुकारें वो बिला शर्त हमारी आवाज़ पर आवाज़ देता है। वो बिला शर्त अपने बंदों की आवाज़ पर आवाज़ देता है। उसके बाद वो ये तकाजा करता है कि अब तुम ही मेरी आवाज पर आवाज तो दो, तुम्हें भी तो ये चाहिए कि जब मैं पुकारूं तो तुम भी जवाब दो और मुझ पर भरोसा रखो। यानी मुझे पुकारते हो तो मुझ पर भरोसा भी तो रखो, और जब मैं पुकारूं ये भरोसा रखो दोनों नुक्ते नजर से। जब तुम पुकारते हो तो बगैर एतमाद के न पुकारो, पुकारो तो फिर एतमाद भी रखो। ऐसा ना करो कि अभी हमें पुकारा और अभी इज़्तिराब में किसी और को पुकारने लगे। मुझे पुकारा है तो भरोसा भी रखो, एतमाद भी रखो, ईमान भी रखो। अब यहाँ पर एक हदीस याद आ गई, सूफिया और अफा इस हदीस को नकल करते हैं, बड़ी लतीफ हदीस है, बहुत ही लतीफ हदीस है। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मशहूर सहाबी हैं, हजरत सअद इब्ने मआद। ये दाखिल हुए मस्जिद में और इनसे एक सवाल किया गया, कहा कि अगर आपकी नामूस के साथ कोई वाकया हो जाए तो आपका रद्द अमल क्या होगा? तो उन्होंने कहा कि मैं बेदरिक कत्ल कर दूंगा उस शख्स को
कि जो मेरी हुरमत व नामूस से खेलेगा। तो हजरत ने फरमाया, हुजूर ने, कि तुमने साद की गैरत देखी? साद की गैरत देखी? साद को मना नहीं किया बल्कि साद की गैरत को सराहा। साद की गैरत देखी? और जितना गैरतमंद साद है, मैं उससे ज्यादा गैरतमंद हूँ और मेरा खुदा मुझसे ज्यादा गैरतमंद है। जब ये अपने नामूस के साथ, अपने हरम के साथ किसी गैर को बर्दाश्त नहीं करता, तो परवरदिगार अपनी जात में शिर्क कहाँ बर्दाश्त। शिर्क की गुंजाइश नहीं है, खुदा एक है। जब खुदा को खुदा मान लिया तो फिर किसी दूसरे के लिए हम उस अजमत के और उस इख्तदार के और उस इख्तियार के कायल हो ही नहीं सकते। तो अब अगर उसको पुकारा तो फिर उस पर एतमाद रखें, ये एक रुख है। और दूसरा रुख भी है कि जब वो पुकारे तब भी इस एतमाद के साथ उसकी आवाज पर आवाज दें कि उसने पुकारा है, तो उसकी पुकार के जवाब में अगर हम इकदाम करेंगे तो कभी कोई जरर ना होगा, कोई घाटे का सौदा ना होगा। ये भी तो भरोसा हो कि उसने पुकारा है और उसकी पुकार पर अगर हम लब्बैक कहें तो फिर कोई घाटे का सौदा नहीं होगा। अगर बजाहिर किसी को जरर या घाटा नजर आ रहा हो तो भी उसे समझना चाहिए कि इसके मुकाबले में जो अजर मिलेगा वो इससे कहीं ज्यादा होगा। बलियस्तजीबूली बल युमिनु भी, और मुझ पर ईमान रखें, मुझ पर एतमाद रखें, मुझ पर भरोसा रखें, लअल्लहुम यरशुदून, ताकि वो रुश्द की मंजिल तक पहुंच जाएं। अब ये मंजिल रुश्द बजाय खुद बहुत बुलंद मंजिल है। मैंने गुजारिश की थी कि आज मैं रुश्द के मसले को जेर बहस लाऊंगा, लेकिन इंसाफ ना होगा आयत के साथ और मौजू के साथ, इसलिए पहले दुआ के मौजू पर कुछ तो अर्ज कर दिया जाए। दुआ साले गुज़िश्ता चंद अहम मतालिब गुजारिश कर चुका हूँ, उनको दोबारा नहीं दोहराऊंगा, वो आपके हाफिजे में होने चाहिए कि दुआ हकीकतन इस पूरी कायनात की वजह बका वो कैफियत है जिसका नाम है दुआ। इस पूरी कायनात की वजह बका जो कैफियत है उसका नाम है दुआ। दुआ का फलसफियाना पहलू अगर छेड़ूंगा तो फिर गुफ्तगू बिल्कुल दूसरे रुख पर चली जाएगी। इसीलिए साल गुज़िश्ता मैंने गुजारिश की थी कि वो आयत है अम्मन युजीबुल मुद्दर इदा दुआ व यक्शिफुस सू, ये दुआ के फलसफियाना पहलू को और उसके अदबी पहलू को, दोनों पहलुओं को पेश कर रही है। आप देखें परवरदिगार आलम ने मसले को किस तरह हल किया है। कभी बंदा खुद सवाल करता है तो जवाब में कहा जाता है कि इनसे कहो कि दुआ करके देखें हम हैं कि नहीं। वइदा सअलक इबादी अन्नी, अगर मेरा बंदा मेरे बारे में आपसे पूछे तो कह दीजिए कि मैं करीब हूँ, और जब कोई पुकारने वाला पुकारता है तो मैं उसकी पुकार को सुनता हूँ, जवाब देता हूँ। ये कहने का मफहूम ही है कि सवाल जब मेरे बारे में हो कि या रसूल अल्लाह
आप कहते हैं कोई खालिक भी है, हम कैसे माने के कोई खालिक भी है? तो जहां बहुत से फलसफियाना दलायल हैं, हकीमाना दलायल हैं, कलामी दलायल हैं, मंतकी दलायल हैं, वहीं एक बहुत बड़ी दलील ये है कि मियां तजर्बा करके देखो। हम जिस खुदा की बात कर रहे हैं उसे पुकार के देखो, अगर तुम्हारा मसला हल हो जाए तब तो मानो। यानी मसले दुआ, हकीकत दुआ एक बुरहानी हकीकत भी हासिल कर लेती है और एक तजरबी हकीकत भी, कि खुदा के वजूद पर एक दलील है, एक बुरहान है और एक तजरबा है। दुआ एक रूहानी तजरबे का अब अजीजों ये समझो कि दुआ एक रूहानी तजरबे का नाम है। दुआ जुम्बिशे लब का नाम नहीं है। दुआ हरकत जबान का नाम नहीं है। दुआ सिर्फ जबान से चंद अल्फाज और कलिमात के दोहराने का नाम नहीं है। दुआ एक रूहानी तजरबे का नाम है। जिस तरह कल गुजारिश कर रहा था कि इल्म जब तक जुज्वे जान न बन जाए उस वक्त तक बारावर नहीं होता, उस वक्त तक सूदमंद नहीं होता, उस वक्त तक शख्सियत मुकम्मल नहीं होती, उस वक्त तक शख्सियत में वहदत पैदा नहीं होती, उस वक्त तक शख्सियत में इत्तेहाद पैदा नहीं होता, उस वक्त तक इंसानी शख्सियत रेजा रेजा परीशा और पाशा पाशा रहती है। जब इल्म जुज़्व जान बन जाए, जब इल्म और आलिम और मालूम एक हो जाए तो फिर इंसानी शख्सियत एक वहदत हासिल करती है। इसी तरीके से आज गुजारिश कर रहा हूं कि जब तक दुआ एक खारिजी हकीकत रहेगी कुछ हासिल ना होगा, जब रूहानी तजर्बा बन जाएगी फिर उसके आसार पैदा होंगे। और दुआ के अनवा कितने हैं, अकसाम कितने हैं दुआ के। नमाज कुछ नहीं है मगर एक दुआ। रोजा कुछ नहीं है मगर एक दुआ। हज कुछ नहीं है मगर एक दुआ। समझिए क्या अर्ज कर रहा हूं। वो तमाम इबादतें, वो तमाम शरई रस्में, वो तमाम रसूम शरिया के जो बंदे को खालिक से जोड़ती हैं, उनकी तमाम तर हकीकत यह है कि वो दुआ है। और दोनों एतबार से दुआ है। दुआ के दो मानी हैं। खुदा अगर पुकारे, रसूल अगर पुकारे, इमाम अगर पुकारे तो दुआ बमाना दावत है। तो फिर दुआ बमाना तलब और मुनाजात है। वो दीन का पूरा जो निजाम इबादत है वो कुछ नहीं है, उसकी माहियत दुआ है, उसकी हकीकत दुआ है। नमाज एक दुआ है। नमाज जब तक आदतन पढ़ेंगे आसार मुरतब नहीं होंगे। मैं एक मिसाल दूं, हम यहां मजलिस आजा में जब नौहा पढ़ते हैं तो कलेजा फटने लगता है, गिरिया होता है, बेख्तियार गिरिया होता है, बेख्तियार हाथ सीने पे आ जाता है, बेख्तियार हाथ सर पे आ जाता है। जब हम फजाइल पढ़ते हैं बेख्तियार दिल से याद निकलती है, दिल खुश हो जाता है, दिल की बंद कली खिल के गुलाब बन जाता है।
चेहरे भी गुलाब बन जाते हैं। और इसीलिए हमने तबीयतों की नफासतों का मेयार यह करार दिया है कि नाम अली ले लो, चेहरा गुलाब बन जाए तो समझ लो तबीयत नफीस है। याद रखा कीजिए, अली का नाम ईमान ही की कसौटी नहीं है, अली का नाम दयानतदारी ही की कसौटी नहीं है, अली का नाम तबीयत की लताफतों की कसौटी भी है। बहरहाल अब मैं अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊंगा। मैं गुजारिश ये कर रहा था कि निजाम इबादात कुल के कुल दुआ पर मबनी, नमाज खुद एक दुआ। पूछते हैं लोग तो मैं समझाऊं कैसे कि नमाज का असर कैसे होता है कैसे नहीं होता है, आसार मुरतब होते हैं नहीं होते हैं। उसके लिए मैं ये मिसाल दे रहा था कि जब हम फजाइल पढ़ते हैं यहाँ आप खुश होते हैं, एक रूहानी असर मुरतब होता है। मसाइब पढ़ते हैं एक असर मुरतब होता है। लेकिन यही कैसेट जब आप कार में लगा देते हैं, अब आप इधर भी देख रहे हैं उधर भी देख रहे हैं, ट्रैफिक लाइट भी देख रहे हैं, रश भी देख रहे हैं, बातें भी कर रहे हैं, और जिक्र की बेहुरमती हो रही है। अब वो जिक्र नौहा हो रहा है, मातम हो रहा है, मगर आंखों में आंसू नहीं है, है ना? तवज्जो उधर नहीं, तवज्जो जिक्र की तरफ नहीं है, तो जिक्र की इहानत भी है। और वही बात, अब ये तबीयत की लताफत नहीं, खुशजौकी नहीं, बदजौकी की दलील है कि आप एक मुकद्दस और पाकीसा जिक्र को इंटरटेनमेंट के लिए यूज कर रहे हैं। यानी नाऊज बिल्ला बस चलता तो म्यूजिक लगा देते, अब म्यूजिक नहीं है तो कुछ तो कान में सदा आनी चाहिए, तो आपने उसका बदल बना लिया कि कैसेटें चल रही हैं, वो चाहे मनकबत की हों और चाहे नौहे की हों। मनकबत की, नात की, हम्द की तो फिर भी एक बात है कि भाई फजाइल हो रहे हैं, लेकिन नौहा हो और गिरिया ना हो, ये कैसे मुमकिन? अब ये कैसे मुमकिन है? तो अब अगर ये मालूम रोजमर्रा का तजर्बा आप तो हो गया है कि यही जिक्र यहां हो तो असर रखता है, यही जिक्र वहां हो रहा है बे असर है, तो इसके मानी वहां आदतन सुन रहे हैं, यहां इरादतन सुन रहे हैं। मोहम्मद वाले मोहम्मद
سے ٹکرا کر رزق باد ہو جاتی ہیں. جب یہاں سنتے ہیں تو یہ تذکرے روح میں تموج پیدا کر دیتے ہیں, رزق جان بن جاتے ہیں. وہاں یہی صدا رزق فضا بن گئی اور یہاں یہی آواز یہی ذکر رزق جان بن گیا. سمجھ میں آئی بات؟ تو یہاں اثر مرتب ہوا, وہاں اثر مرتب نہیں ہوا. نماز بھی ایک دعا ہے اور قرآن مجید کا وعدہ ہے, ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, بے شک نماز بری باتوں سے اور مکروہ باتوں سے, ناگفتنی اور ناشنیدنی باتوں سے روکتی ہے. مگر کب روکے گی؟ جب نماز حرکت جسم اور حرکت زبان اور حرکت لب سے آگے بڑھ کر روحانی تجربہ بن جائے. جب یہ تجربہ روح بن جائے گی نماز, پھر ممکن نہیں ہے کہ وہ اس اثر کو مرتب نہ کرے, پھر اثر مرتب ہوگا. لیکن اگر عادتاً پڑھی جا رہی ہے, ارادتاً نہیں پڑھی جا رہی ہے, تو پھر اس میں آثار مرتب نہیں ہوں گے. اسی طرح تمام عبادات ہیں. اور دیکھیے, دعا یقیناً زبان سے ہوتی ہے, زبان سے دعا کا اظہار ہوتا ہے, دعا دل سے ہوتی ہے. جیسے محبت زبان سے نہیں ہوتی, زبان سے محبت کا اظہار ہوتا ہے, محبت دل سے ہوتی ہے. اسی طرح دعا کا اظہار زبان سے ہوتا ہے, دعا دل سے ہوتی ہے. اب اگر کوئی عادتاً دعا پڑھنے کا عادی ہے, تو اب ایک عادت بن گئی کہ ڈیڑھ گھنٹہ دو گھنٹہ بیٹھنا ہے اور 100 صفحے کی دعاؤں کی کتاب روز ختم کرنی ہے, اور پھر عزیزوں سے کہنا ہے میں اتنی دعائیں روز پڑھتا ہوں. بس جہاں یہ ہوا وہیں دعا کی تاثیر ختم ہو گئی. میں اتنی دعائیں روز پڑھتا ہوں, اس کے کیا معنی؟ دعائیں پڑھنے کی چیزیں نہیں ہیں, دعائیں کرنے کی چیزیں. دعا پڑھی نہیں جاتی, دعا کی جاتی ہے. اب جو کلمات معصومین ہیں, اب جو معصومین نے دعائیں تعلیم فرمائی ہیں, وہ بھی پڑھو اس طرح سے پڑھو کہ صرف پڑھنے کا اطلاق نہ ہو, دعا کرنے کا اطلاق ہو. یعنی جب دعائے صباح پڑھیں تو دعا کے کلمات کے سانچے میں پوری شخصیت ڈھل جائے, زبان پر الفاظ ہوں دل میں معانی. دعائے کمیل پڑھیں, زبان پر الفاظ ہوں دل میں اس کے مضامین. نماز پڑھیں, امام سے پوچھا گیا. یہ جو سوالات ہم سے ہوتے ہیں کہ مولانا دنیا بھر کا حساب ہمیں نمازی میں یاد آتا ہے, نمازی میں یاد آتا ہے. تو امام نے ارشاد فرمایا کہ جب نماز پڑھو تو جو نماز میں پڑھتے ہو اس کے معنی اور مضامین میں غور کرتے رہو. جب بسم اللہ کہو تو زبان سے بسم اللہ نہ کہو, تمہاری روح یہ محسوس کرے کہ ہم اللہ کے نام کا سہارا لے رہے ہیں. بسم اللہ کے کیا معنی ہے؟ اللہ کے نام کے سہارے سے. تو سہارا لینے کا تجربہ بھی تو نفس میں پیدا ہو. اور پھر یہ کیفیت ہوگی کہ جب تمہاری روح
जब ये महसूस करे, ये तजर्बा करे कि हमने उसका सहारा ले लिया, तो मुमकिन नहीं है कि सहारा लेने के बाद उसका तुम्हें किसी महाज में नाकामी हो। इसलिए फौरन रूह अलहम्द कहेगी, इधर बिस्मिल्लाह कहा, उधर मजबूर हो गया अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहने पर। उसका सहारा लो और नाकामी हो, उसका सहारा लेते ही, और दोहरी सतह है अल्हम्द कहने की। एक सतह यह है कि हम्द है उसका कि उसका सहारा तो मिला, हम्द है उसकी, शुक्र है उसका कि उसका सहारा तो मिला। और दूसरी सतह यह कि अच्छा सहारा मिला तो फिर कामयाबी में देर क्या है। अगर एक एक कलिमा इस एतबार से हो, फिर समझ में आता है कि बिस्मिल्लाह में अर्रहमान रहीम क्यों है और दोबारा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन के बाद अर्रहमान रहीम क्यों है। इसलिए कि पहले तजर्बा न था, सिर्फ तसव्वुर था कि सहारा उसका जो रहमान है और रहीम, और जब नफ्स को तजर्बा हुआ तो फिर नफ्स तस्दीक करेगा, हाँ हाँ सच में वो रहमान है और रहीम। और जहां उसकी बेपनाह रहमानियत और रहीमियत का तस्वुर आया, वहीं इंसान दुनिया से बेजार और बेनियाज होकर आखिरत की तलब में आगे बढ़ेगा, और जब कहेगा कि ये रहमान है और रहीम है, तो फिर ऐसे खुदा को रखने वाला, ऐसे खुदा को मानने वाला, ऐसे खुदा को सजदा करने वाला भला कयामत से खाइफ क्यों हो, बेख्तियार कहेगा मालिक यौमिद्दीन। और अभी तक तो अब देखिए तजर्बा धीरे धीरे आगे बढ़ता है, अभी तक गोया वो हकीकत पर्दा गायब में है, अभी तक वो हकीकत गोया पर्दा गायब में है, हम खड़े हैं किसी हकीकत के तसव्वुर में। और जैसे ही सहारा लिया, सहारे का तजर्बा किया नफ्स ने, उसकी हम्द की, उसकी रहमानियत और रहीमियत का इदराक हुआ, और जैसे ही ये रोज़े आखिरत का तसव्वुर आया, जैसे मालूम होता है कि सामने से, निगाह के सामने से पर्दा हट गया, अब खिताब बराह रास है, अब तक खिताब बराह रास न था, अब जो पर्दा हटा तो बराह रास दू बदू खिताब होने लगा, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मुमकिन है कि कहीं तवज्जो भटक जाए, इसलिए कहा गया तजर्बे रूह होना चाहिए। और जब उससे बराह रास मांगेंगे कुछ, तो जिसके पास जो शय होती है वही अता करता है।
जिसके पास जो शय होती है वही अता करता है। हम तो खुदा के यहाँ पहुंचे, हमने कहा परवरदिगार हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मांगते हैं, हमें रास्ता दिखा दे। हम गए थे खुदा के पास रास्ता पूछने, और रास्ता और खुदा ने कहा अब अगर रास्ता देखना है तो फिर जरा उन हस्तियों के पास जा। अब खड़े हैं खुदा के सामने, तसव्वुर है मोहम्मद का, तसव्वुर है अली का, तसव्वुर है हसन का, तसव्वुर है हुसैन का, तसव्वुर है ज़हरा का। अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, उनका रास्ता जिन पर तेरी नेमतें हैं। सलावत पढ़े मोहम्मद। काबू पा जाओ तो एक जुमला और कहूं, अब तक दुनिया कहती है और पूछती है कि बताइए नमाज में उनका तसव्वुर आ जाए तो शिर्क तो ना होगा। मैं कहता हूं नमाज उस वक्त तक नमाज हो ही नहीं सकती जब तक इनका तसव्वुर ना हो। हिदायत और सिरात रास्ते का तसव्वुर आया। अब जब कहेंगे अल्लज़ीना उन लोगों का रास्ता, तो कुछ लोगों का तसव्वुर आएगा कि नहीं? नमाज का सिर्फ एक सूरा मुकम्मल ना होगा जब तक मवद्दत के दोनों रुकन पूरे ना हो जाएं, इनसे विलायत और तवल्ला। और गुमराहों से तबर्रा।
समझो कि नमाज क्या है। दुआ का मौजू था ना, नमाज खुद दुआ है, पूरी नमाज एक दुआ है। और बतौर खास सूरह हम्द ये तो है ही दुआ। सूरह हम्द वो दुआ है जो मुस्तफा का इंशा नहीं है, ये पैगंबर की तखलीक की हुई दुआ नहीं है। सूरह हम्द वो दुआ है जो इंशाए मोहम्मद इबन अब्दुल्ला नहीं आए, ये किसी हाशमी की तखलीक नहीं आए। सूरह हम्द वो दुआ है जो इंशाए मशीयत है। सूरह हम्द वो दुआ है जो परवरदिगार ने तालीम फरमाई है कि इस तरह दुआ करो, यानी खुदा खुद कहता है दुआ करो कि हमें मोहम्मद और आले मोहम्मद का रास्ता दिखा। अच्छा जवानों आजादारों बताओ, अब नमाज पढ़ने का दिल चाहता है कि नहीं? शब्बीर का है एक मिजाज, ओ कुर्बे हक का इरादा, तो आओ मजलिस में। जो इख्तिसार हो पेशे नजर, नमाज पढ़ो, तलब हो दिल में ज्यादा, तो आओ मजलिस में। मजलिस भी एक दुआ, ये मुकम्मल मजलिस एक दुआ है। कुछ न तलब करो, यहां आ जाओ तब भी तुम्हारी हाजतें पूरी हों। और एक बात कहूं, जब शरीफों के घर जाया जाता है, जब किसी बुजुर्ग के घर जाया जाता है, जब किसी जहीन शख्स के घर जाया जाता है, तो जाकर सिर्फ उसकी मदहोसना कर देना खुलूस के साथ काफी होता है। हाजत बयान करना उसकी तबीयत पर गरा गुजरता है। हाजत बयान करने की जरूरत नहीं है, वहां आओ उसकी हम्द करो, सना करो, जिक्र करो, झोलियां भर के ले जाओ और झोलियां भर के ले जाओ। जन्नत लेने के लिए मौत की शर्त भी नहीं है यहां। अच्छा चलो अब कुछ गुफ्तगू और आगे बढ़ाएं। नमाज खुद एक दुआ है, रोजा खुद एक दुआ है, हज खुद एक दुआ है, और हज तक पहुंचते पहुंचते दुआ का सफर इर्तिका मुकम्मल हो जाता है इस दुनिया में। कैसे? तवज्जो रहे, एक एक मसले पर बहुत तफसील से गुफ्तगू मुमकिन नहीं है, इशारे काफी हैं। किसी अजीज ने पूछा था कि नमाज का असर जाहिर क्यों नहीं होता, वजह यह है कि नमाज तजरबे जान नहीं बनती, नमाज तजरबे रूह नहीं बनती,
नमाज को इस जबाने मादी से पढ़ना काफी नहीं है, जबाने दिल से नमाज का जिक्र अदा होना चाहिए। नमाज के लिए सिर्फ जिस्मानी सर का झुक जाना काफी नहीं है, बल्कि गर्दन खुदी में खम आना लाजमी है। उसमें खम आना जरूरी है, समझे? अच्छा, तो ये हुई नमाज। नमाज दिन में 5 बार वाजिब है, पूरी उम्र वाजिब है, और हज पूरी उम्र में 1 बार वाजिब है। और अब आइए जनाब मौलाना तशरीफ फरमाए, और भी हजरात यहाँ अहले इल्म अहले फजल अहले दानिश तशरीफ फरमाए, और ये माशाल्लाह मुझे जो बताया बहुत अच्छी खिदमत भी फरमा रहे हैं। मकतब कुरान अहले बैत कायम है, कुरान मजीद तालीम फरमाते हैं, कुरान मजीद पढ़ाना बहुत बड़ा शरफ है। हुजूर ने फरमाया है कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहू, तुम में से सबसे बेहतर वो है, तुम्हारा सबसे बेहतर फर्द वो है कि जो कुरान सीखे और फिर दूसरों को सिखाए। आप हजरात इनसे भी इस्तेफादा करें, इनके मदरसे से इस्तेफादा करें, और ऐसे मदरसे और कायम करें। मदरसा कुरान जब तक कायम ना होगा तब तक अहले बैत समझ में ना आएंगे, और जब तक अहले बैत का जिक्र ना होगा उस वक्त तक कुरान भी समझ में नहीं आएगा। ये अहले बैत हैं जो कुरान को मोमिन के लिए जुज़्वे जान बना देते हैं। खैर, तो ये जानते हैं आप हजरात वाकिफ हैं, बहुत से लोग हज करके आए हैं। मैं एक सवाल करता हूँ, हज में वाजिब दुआएं कितनी हैं? जबान से करने का वाजिब जिक्र कितना है? हज में कितना जिक्र है वाजिब? मुस्तहब की बात नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ जिस वक्त आप एहराम बांध रहे हो तो उस वक्त लब्बैक अल्लाहुम्मा तल्बिया कहना वाजिब। उसके बाद कितना जिक्र वाजिब है? तवाफ के दौरान जो दुआएं हैं वाजिब हैं? नहीं, मुस्तहब। अरफात में वाजिब हैं दुआएं? मुस्तहब। मिना में वाजिब हैं दुआएं? मुस्तहब। पूरा हज कर लीजिए, अब सिवाय 2 रकात नमाज तवाफ के, तलबिया और 2 रकात नमाज तवाफ, उसके अलावा अरकान हज में कोई वाजिब जिक्र नहीं है, वाजिब दुआ नहीं, मुस्तहब है, मुस्तहब है। नमाज जो रोजाना पढ़नी है उसमें कितना जिक्र वाजिब है? तकबीर, हाम, सूरा, जिक्र रुकू, जिक्र सुजूद, तशहुद, सलाम, सब वाजिब। और जनाब वाला हज में तल्बिया और 2 रकात नमाज तवाफ, उसके अलावा सब मुस्तहब। ताकीद जितनी भी हो, ताकीद जितनी भी है तो मुस्तहब। यानी अगर कोई अरफात में रोजे अरफा 9 ज़िलहिज्जा को जोहर से लेकर मगरिब तक रहे और नमाज पढ़े और बेदार रहे और कोई दुआ ना पढ़े, उसका वकूफ हो जाएगा या नहीं? हो जाएगा। मानी क्या, इतनी दूर से गया, जिंदगी में 1 बार यह इबादत वाजिब है और कोई जिक्र नहीं। फर्क है, इसलिए कि यह मकाम दुआ का नुक्ता फराज है। यानी क्या, जबान से जितना जिक्र होगा दुआ कमतर सतह पर होगी। हज पर जाने के बाद आपसे मुतालिबा यह है कि खुद अपने पूरे वजूद को एक हर्फ दुआ में ढाल दो। तुम्हारा पूरा वजूद एक हर्फ दुआ बन जाए, तुम्हारी सदाए हाल दुआ हो, तुम्हारा एक एक कदम
قدم دعا ہو, تمہاری ایک ایک سانس دعا ہو. اور دعا میں کیا ہونا چاہیے؟ پروردگار مجھ سے کسی کو نقصان نہ پہنچے. تو روزانہ استغفر اللہ کہنا اور یہ کہنا کہ پروردگار مجھ سے کسی کو نقصان نہ پہنچے, اور اگر کسی کو پہنچا ہو تو وہ پروردگار اس کی تلافی ہو جائے. یہ زبانی ذکر ہے, یعنی میں بالکل ٹھیٹھ زبان میں کچھ کہوں. حج وہ مقام ہے جہاں زبانی جمع خرچ ختم ہو جاتا ہے. اب وہاں عمل کر کے دکھاؤ کہ تم سے کسی کو اذیت نہ پہنچے. اب وہاں زبان سے نہیں کہنا یا اللہ مجھ سے کسی کو نقصان نہ پہنچے. اب احرام باندھنے کے بعد عمل یہ ہو کہ تم سے کسی کو نقصان نہ پہنچے. اور فرما رہے ہیں اگر کوئی تم کو برا کہے تو پلٹ کے اسے برا نہ کہو. تم وہاں جھگڑا نہ کرو, جدل نہ کرو, بحث نہ کرو, تکرار نہ کرو. یہ کیا ہے؟ یعنی جو تہذیب نماز میں سکھائی گئی, یہ دو رکعت نماز کے دوران آپ تکبیرۃ الاحرام کہہ چکے اللہ اکبر, دو رکعت نماز پڑھتا ہوں صبح کی واجب قربتن اللہ اللہ اکبر. اب اس کے بعد کوئی شخص کھڑا ہو کے گالیاں دینے لگا آپ کو, آپ کیا کریں گے؟ نماز توڑ دیں گے؟ نہیں توڑیں گے نا, پڑھتے رہیں گے نماز. یہی جذبہ ہونا چاہیے. جذبہ بھی یہی ہونا چاہیے. ارے کاہے کا خوف, بیٹھیے تشریف. ذکر مولا وہ ہے جو حیوانات بھی ذوق سے سنتے ہیں. خدا کی قسم جہاں یہ ذکر ہوتا ہے ذرہ ذرہ سرشار ہو جاتا ہے. در و دیوار میں ایک وجدانی کیفیت ہوتی ہے, پوری فضا وجد میں ہوتی ہے. جناب والا میں عرض کر رہا تھا کہ دو رکعت نماز میں آپ یہ کریں گے, کسی نے آگے بڑھ کے چٹکی کاٹی, انہوں نے کہا میں نے دہرا دیا, آپ کیا کریں گے؟ بدلہ لیں گے اس سے نماز, اسے بھی چٹکی کاٹیں گے؟ نہیں نا. دو رکعت نماز, اچھا میٹھا کسی کو بہت پسند ہو, معلوم ہوا نماز کی تکبیر کہی اور چڑھانے کے لیے اتنا بڑا کنڈا لے کے شیر برنج کے آ گئے, اس سے جگہ کے آگے رکھ دیا. اب کیا کریں گے؟ پہلے کھائیں گے پھر نماز پڑھیں گے. آپ ظاہر نماز پوری کریں تو جتنے علائق ہیں دنیاوی وہ سب ایک تکبیرۃ الاحرام کے بعد منقطع. ایک جہان آباد ہے, سب سے رشتے برقرار ہیں, مگر ایک بار اللہ اکبر کہا اور سب سے رشتے منقطع ہو گئے, اب صرف ایک سے رشتہ ہے. اور جتنے جذبات اور احساسات ہیں اب آپ کی مرضی اور مشیت اور ارادے کے تابع نہیں آئے, اب اس کی مشیت کے تابع ہیں. جس سانچے میں نماز نے آپ کی طبیعت کو ڈھالا ہے حج میں وہی کیفیت ہونی چاہیے. اب حج میں ذکر نہیں ہے, واجب دعا نہیں پڑھ رہے ہیں, زبان سے سب کچھ کہہ سکتے ہیں مگر کہنا نہیں ہے. یعنی اب منزل دعا کی نہیں ہے کہ زبان سے دعا کریں, اپنے وجود کو معنی دعا میں ڈھال دو. سمجھیا؟ نماز بھی دعا ہے, روزہ بھی دعا ہے, حج بھی دعا ہے, جتنے عبادات ہیں سب دعائیں ہیں. اور اس کے علاوہ مستحبات ہیں, دعائے کمیل ہے, دعائے سبا ہے, حدیث کسا ہے. میرا خیال ہے آپ میں کوئی ایسا نہیں ہوگا جو حدیث کسا کے سلسلے میں شک شبہ رکھتا ہو. کراچی میں پڑھ چکا ہوں, اب دوبارہ کہوں گا بھی نہیں. جن لوگوں کے پاس وقت زیادہ ہو وہ دعائے کمیل بھی پڑھیں, حدیث کسا بھی پڑھیں, اور جن کے پاس
वक्त ना हो, ज्यादा वक्त है तो दुआए कुमैल पढ़ लें, कम वक्त है हदीसे के साथ पढ़ लें, उससे ज्यादा वक्त है दोनों चीजें पढ़ लें, दोनों में रब्त है। दुआ के दो अरकान है अजीजों, बहुत बड़ी बहस है, समेट के कह रहा हूँ, बहुत बड़ी बहस है लेकिन समेट के अर्ज कर रहा हूं। दुआ के दो बुनियादी अरकान हैं, एक तवक्कुल एक तवस्सुल। दो है अरकान दुआ, एक तवक्कुल एक तवस्सुल। जब ये दोनों मिला के पढ़ोगे, दुआए कुमैल में है तवक्कुल, हदीसे के सामने है तवस्सुल। अच्छा थोड़ी सी गुफ्तगू और आगे बढ़नी चाहिए। अभी दुआ की बहस कहां खत्म हुई? मैंने कहा नमाज दुआ है, और ये नमाज जो हम दो रकात और चार रकात और तीन रकात पढ़ते हैं, ये खुद मुकम्मल दुआ है। लेकिन सलात के मानी भी दुआ के हैं, डिक्शनरी में लुगत में सलात के मानी भी दुआ के हैं, और दो मानी में ये ज्यादा इस्तेमाल होता है कलिमा, एक दुआ एक सना। अच्छा आम डिक्शनरियों में ना मिले तो आप मुझसे सनद लेने आइएगा, शाहिद मैं पेश करूंगा, कुरान से पेश करूंगा। इब्ने मंजूर की लिखी हुई डिक्शनरी मोतबर है या कुरान? कुरान मोतबर है ना, कुरान ने सलात को सना के माना भी इस्तेमाल किया है, और सलात के मानी डिक्शनरी में दुआ के हैं, तो ये दुआ के मानी में है ज्यादातर। और सबसे ज्यादा शरीयत में ये मानी उभर के सामने आते हैं कहाँ? नमाज जनाजा में, वरना नमाज जो शरीयत में है, बगैर वजू के नमाज हो सकती है? नहीं। बगैर सूरह हम्द के नमाज हो सकती है? नहीं। बगैर रुकू के नमाज होगी? नहीं। बगैर सजदे के नमाज होगी? शाबाश, मेरे बच्चे भी आवाज दे रहे हैं, छोटे छोटे बच्चों को नमाज की तरकीब आती है। आपको खामोश रहना चाहिए, इन्हीं को बोलना चाहिए, ये आपकी सदाए मुस्तकबल हैं, ये मुस्तकबिल की आवाज है। तो बगैर सजदे के नमाज नहीं होगी, बगैर रुकू के नमाज नहीं होगी, बगैर अलहम के नमाज नहीं होगी, बगैर वजू के नमाज नहीं होगी। नमाज जनाजा में इसमें से कुछ भी नहीं है, न वजू शर्त है, न सूरह हम की तिलावत है, न जनाब वाला रुकू है, न सजदा है, फिर भी उसे कहते हैं सलातुल मैयत। क्यों? इसलिए कि वो दुआ है। सलातुल मैयत क्या है? दुआ। और हमारी आदत कुछ और है, हम तो दुआ आदतन करते हैं, इमाम कभी आदतन नहीं करता, इरादतन करता। हम तो दुआएं भी आदतन पढ़ते हैं, मानी मालूम है या नहीं मालूम है, तर्जमा देखा या नहीं देखा, दुआ कर रहे हैं, दुआ कर नहीं रहे, दुआ पढ़ रहे हैं, दुआ पढ़ रहे। इमाम कभी इस तरीके से दुआ पढ़ता नहीं, दुआ करता है इमाम, और जब दुआ करता है तो उसमें उसका इरादा शामिल है। और ये मुमकिन नहीं है कि इमाम का इरादा गलत शख्स से मुताल्लिक हो जाए। इसलिए अगर दुआ की तासीर देखनी हो तो किसी जिंदा को लिटा दो, फिर देखो दुआ इमाम की तासीर। जब ये पूरे इरादे से कहेगा अल्लाहु अकबर, फिर जगाते रहना, अब वो जिंदा मुर्दा हो चुका होगा। सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले।
का नाम लेने में भी सवाब है, लेकिन सलावात पढ़ने की जो रस्म थी वो अब जैसे कम होती जा रही है। अल्लाह सलावात खुद एक दुआ है, बल्कि तमाम दुआओं की कलीद इजाबत है। बाब इजाबत का कुफल खुलता है कलीद सलावात से। नहजुल बलागा में अमीर मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब फरमाते हैं कि जब तुम खुदा से कुछ तलब करना चाहो तो पहले उसके नबी पर दुरूद भेजो, इसलिए कि ये मुमकिन नहीं है, खुदा ऐसा करीम है, खुदा ऐसा करीम है, ये मुमकिन नहीं है कि उससे एक वक्त में दो चीज़ें मांगो, वो एक दुआ कबूल करे और एक रद्द कर दे। इसलिए पहले वो दुआ मांगो जो वो कभी रद्द कर ही नहीं सकता। देखो राज वहां का है ना, बताएगा वही जो वहां का राजदार हो। वही बताएगा भाई जो मिजाज शनास हो। यहाँ दुनिया में कोई बड़ा अफसर हो, अब कैसे पता चलेगा भाई वो हमारी बात, हमारी रिक्वेस्ट, हमारी दरख्वास्त कैसे मानेंगे? कोई वो शख्स बता सकता है जो उनका मिजाज शनास हो, जो एक जमाने से उनके साथ हो। अब सिवाय मुस्तफा और मुर्तजा के और कोई मिलता ही नहीं जो एक जमाने से उसके साथ हो। जब से तब से इनका नूर है, ये अगर मिजाज दाने मशीयत ना होंगे तो कौन होगा? तो राज की बात बता दी राज की बात कि उसका मिजाज ये है, तो उससे अगर पहले कहोगे कि अपने नबी पे दरूद भेज तो वो ये बात रद्द नहीं कर सकता, फिर तुम जो चाहे मांग लो, है ना। तो एक तो ये है कलीद इजाबत है, ये कलीद इजाबत। दूसरे ये वो अमल है जिसमें वो खुद भी शरीक हो। वो खुद भी शरीक हो, और इसीलिए मैं कहता हूं कि हमारी मजलिसों की अजमत किसी को क्या खबर। यहां इंसान शरीक होते हैं, जिन शरीक होते हैं, फरिश्ते शरीक होते हैं, अरे खुद खुदा शरीक होता है। इस मंजिल तक गुफ्तगू पहुंची कि आज ये बात समझ में आई कि दुआ दिल से होती है, और फिर इस तरह होनी चाहिए कि खुद अपने वजूद को दुआ के सांचे में ढाल दो। हमारी सिर्फ जबान से दुआ ना हो, हमारा पूरा पैकर एक हर्फ दुआ बन जाए। और फिर ये भी बात समझ में आई कि जब दुआ इरादतन होती है तो जिंदगी और मौत के फैसले हो जाते हैं। इरादतन दुआ होती है तो जिंदगी और मौत के फैसले हो जाते हैं। बस इस जुमले पर कुछ और पढ़ना चाहता था, मगर ये जुमला जबान पर आ गया तो तबीयत मेरी अंदर से मुनकलिब हो गई। मैंने क्या कह दिया? दुआ
अगर इरादतन हो तो ज़िंदगी और मौत के फैसले हो जाते हैं। एक मौका ऐसा ही हमें करबला में नजर आता है। हुसैन ने अपना कड़ियल जवान अकबर मैदान की तरफ भेजा। और ये वो तजर्बा था हुसैन के लिए जो बहुत सख्त था, बहुत गर्म था। भेजते वक्त हाथों को उठा दिया, अल्लाहुम्म शहद अला हाउलाइल कौम, ए परवरदिगार अब तू इस कौम पर गवाह रहना कि मैं उसे भेज रहा हूँ जो सूरत में, सीरत में, रफ्तार में, गुफ्तार में तेरे नबी की शबीह है। और जब भी मेरा दिल चाहता है कि तेरे नबी की ज्यारत करूँ तो मैं इस जवान को देख लेता हूँ। इस दुआ के साथ बेटे को रुख्सत किया और उसके बाद दर खैमा पर अपने मरकब पर करार से बैठ गए। एक कोह वकार था जो बैठा हुआ था, निगाह मैदान की तरफ, पोस्ट खैमे की तरफ। दर खैमा पे तमाम बीबियां जमा हैं और सबकी नजर हुसैन के चेहरे पर है। हुसैन इमाम भी हैं मगर उनके सीने में एक बाप का दिल भी है। इसलिए बीबियां बीबियां इस तसव्वुर से चेहरे हुसैन देख रही हैं कि अगर अकबर पर कोई सख्त वक्त आया तो हुसैन के चेहरे का रंग जरूर बदल जाएगा। अजरकुम अल्लाह। एक मर्तबा हुसैन के चेहरे का रंग बदला लेकिन हुसैन फिर पलटे खैमे की तरफ और एक मर्तबा कहा, बहन ज़ैनब लैला से कहो कि वो खुदा की बारगाह में दुआ करें, इसलिए कि अकबर के मुकाबले में एक ऐसा शकी आया है। दुआ लैला वसत खैमा में आ गई और बीबियों को जमा किया, सर के बाल खोल दिए। परवरदिगार मेरे बेटे अकबर को सही और सलामत वापस भेज दे। शहादत अकबर के करीब आ चुकी थी, लैला ने जो दुआ की अकबर खैमगाह की तरफ पलट के आए। जिंदगी और मौत का फैसला होता है जब दुआ इरादतन हो। मजमून मुत्तसिल रहे और मुसलसल रहे। अकबर आए बस। अब इसके बाद क्या अर्ज करूं, एक वाकया सुन ले। मैं 2002 में अशरा उला लंदन में पढ़ने के बाद करबला जा रहा था। हीथरो एयरपोर्ट पे एक शख्स मिला और उसने मुझसे कहा, पूछा कि आप कहाँ जा रहे हैं। मैंने कहा मैं इराक जा रहा हूँ। कहा आप करबला जाएंगे। मैंने कहा मैं करबला ही जाऊंगा। मैं गुफ्तगू को बहुत मुख्तसर करके गुजारिश करूँ। मैं भी करबला जा रहा हूं मगर मैं करबला की हिस्ट्री के बारे में कुछ जानता नहीं हूं। मैं इस्तिलाहन शिया नहीं हूं मगर मैं लंदन में मुख्तलिफ चैनल्स पर मजलिसें आती हैं उर्दू में, अंग्रेजी में। मैं डिफरेंट चैनल्स ब्राउज कर रहा था तो अंग्रेजी में एक तकरीर आ रही थी। वो उर्दू भी नहीं जानता था, वो शख्स मुझसे अंग्रेजी में गुफ्तगू कर रहा था। मैंने दो तीन जुमले सुने और उसके बाद उसी वक्त तय कर लिया कि अब मुझे करबला जाना है।
मुझसे पूछा कि करबला में कोई जवान था अली अकबर? सज्जाद, जरा जालिमों से कह दो अब अगर दरबार में ले जाना है तो